अस्सलाम वालेकुम। हाय एवरीबॉडी। आप देख सकते हैं मैं आज आया हुआ हूँ एक्सपो सेंटर कराची में। ये मेरे बैकग्राउंड पर देखें, सारी पब्लिक आ रही है। ये देखें माशाल्लाह से मेरे पीछे देखें काउस, हॉर्स और बर्ड्स के फॉर्म लगे हुए हैं इधर। आप देख सकते हैं। मैं आपको आगे चल के और सारी चीज़ें तफसील से दिखाऊंगा कि गायें कितनी खूबसूरत शानदार गायें, कितने खूबसूरत शानदार बर्ड्स, कितने खूबसूरत शानदार हॉर्स यहाँ पर मौजूद हैं। आए मैं चल के आपको दिखाता हूँ यहाँ।